तो देखिए हम आए थे जू, और जू आए तो थे लेकिन आज जू मंडे को बंद रहता है और हम इतनी दूर से आए। और मैं सबसे यही बोलूँगी कि इतनी बड़ी गलती मत करना कि मंडे को यहाँ पे आए, आने से पहले एक बार जानकारी ले लो। और ये वीडियो बनाने का यही मतलब है कि सबको जानकारी हो, क्योंकि यार लोग इतनी दूर दूर से आते हैं। और देखिए ऑटो करके आ के कोई कैसे आता, और बारिश भी हो रही है और देखो जू बंद है। तो प्लीज़ मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, जो भी यहाँ पे आएँ तो पहले पता करें फिर आए। ये देखिए बंद है, सारे लोग इतनी दूर से आए और बंद है।